दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो भाइयों को मिलती रहेंगी। और ये माशाल्लाह मुंद्रियाँ खड़ी हुई हैं 5 डबल हड्डी में, अच्छी हाइट लंबाई लेंथ बिल्कुल ओके माशाल्लाह पाँचों की। जिस भाई ने लेना है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और इनमें से 3 गब्बन है, 2 क्रॉस हो गई हैं। चीज़ें माशाल्लाह सारी बिल्कुल लाजवाब चीज़ें माशाल्लाह। ये चीज़ें देखें बिल्कुल आप एक नंबर चीज़ें देखें माशाल्लाह, 5 की 5 बिल्कुल अच्छी हैं। जिस महीने लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। 25-25 मांग रहा है पाँचों का। और चीज़ें माशाल्लाह सारी बिल्कुल अच्छी हैं बिल्कुल। ये देखें चीज़ें बिल्कुल लाजवाब चीज़ें। इनके नकोर देखें माशाल्लाह, ये देखें इसका मुँह देखें, इसका देखें, ये देखें नकोर सबके देखें माशाल्लाह बिल्कुल सारी अच्छी बिल्कुल एक नंबर चीज़ें। जिस महीने भी लेनी है रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। 5 माशाल्लाह बिल्कुल अच्छी हैं प्योर लाजवाब चीज़ें माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ें। 5 की 5 जिस महीने भी लेनी है रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह बिल्कुल। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ें माशाल्लाह बिल्कुल लाजवाब चीज़ें। ये देखिए चीज़ें बिल्कुल ओके है माशाल्लाह। जिस महीने लेने हैं रब्ता करेंगे इंशाल्लाह 5 का सौदा इंशाल्लाह इकट्ठे ही कर देंगे। ये देखें डबल हड्डी में माशाल्लाह 5 की 5 नकोड मुँह हाइट वेल बिल्कुल ओके है माशाल्लाह 5 और खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ें लाजवाब चीज़ें माशाल्लाह। ये देखें काफ़ी खूबसूरत चीज़ें, हाइट लंबाई वेल लेंथ बिल्कुल ओके है माशाल्लाह इनकी 5 की 5 के। ये देखिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह बहुत ही अच्छी चीज़ें।